आज इसमें शो में 10:55 PM हो रहा है और मैं रात को घर जा रहा हूँ और बहुत स्लो गाड़ी चलाना पड़ रही है। आप ये देख सकते हैं, ये बर्फ़बारी सुबह तक होगी और रोडें बिल्कुल वाइट हो चुकी हैं। और देखिए कि कितने मीटर तक चलती है। ये सारा गाड़ी दूर दूर तक कैसे रोड्स हो रही है। ये